इस वीडियो में हम देखेंगे कि रेफ्रिजरेटर के वाटर ड्रिप पैन को साफ़ कैसे करते हैं। अगर आपको इस रेफ्रिजरेटर का रिव्यू देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा। सेफ्टी की बात सबसे पहले, तो किसी भी तरह के इलेक्ट्रिक शॉक से बचने के लिए रेफ्रिजरेटर का प्लग निकाल दें। तो ये रहा वाटर ड्रिप पैन, और इसे होल्ड करने के लिए जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर 2 प्लास्टिक के होल्डर लगे हुए हैं। किसी दूसरे रेफ्रिजरेटर में आपको यहाँ पर स्क्रू देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इन कॉपर पाइप्स को किसी भी तरह का नुकसान न पहुँचे। पैन को बाहर निकालने के लिए दोनों होल्डर के पास पैन को ऊपर की तरफ उठाना है। हो सकता है आपको थोड़ा ताकत लगाना पड़े, पर ध्यान रखें नहीं तो ये टूट भी सकता है। अगर इन प्लास्टिक होल्डर्स की जगह पे आपके रेफ्रिजरेटर में स्क्रू है तो पहले इसे स्क्रू ड्राइवर की सहायता से थोड़ा लूज करें, फिर पैन को ऊपर उठाते हुए आराम से बाहर निकाल लें। ये हमारा पैन बाहर आ गया। इसके अंदर के पानी को बाहर गिरा दें और ज़रूरत हो तो पैन को साफ़ कर लें। ये रेफ्रिजरेटर नया है इसलिए इसमें पानी नहीं है। तो चलिए अब हम इसे वापस लगाते हैं। पैन में जो होल है उसको होल्डर के गैप में रखें, इस गैप में। और फिर इसे नीचे की तरफ दबा दें। आपको टिक की आवाज़ सुनाई पड़ेगी। अगर आपके रेफ्रिजरेटर में स्क्रू है तो उसे वापस टाइट कर दें। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो में।